अमेज़न जंगल में पाए जाने वाले 3 सबसे खतरनाक जानवर। नंबर 1, पॉइजन डार्ट फ्रॉग। ये क्यूट सा दिखने वाला मेंढक इतना जहरीला होता है, अगर ये किसी इंसान को काट ले तो उसकी मौत भी हो सकती है। नंबर 2, बुलेट आंट। अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पाई जाने वाली चींटियों की ये प्रजाति इतनी जहरीली होती है कि अगर ये आपके काट ले तो आपको इतना दर्द होगा जितना कि एक गोली लगने पर होता है। और अगर 10 चींटी एक साथ किसी इंसान को काट लें तो उसकी मौत निश्चित है। नंबर 3, ग्रीन एनाकोंडा। ये सांप किसी को काट तो नहीं सकता, लेकिन ये प्यार से दबोच कर आपको मौत के घाट उतार देगा।